इतनी सी कीचड़ में आने के बाद तो कोई भी हवाबाजी कर लेता है। जरा बगल में चलो, दम है तो। अरे भाई तू भूल रहा है मैं टोचन आर्मी के मेंबर का ट्रैक्टर हूँ, मेरे लिए कीचड़ कुछ नहीं है। हाँ चल, दम हो तो चल। अब बोल। अरे भाई ये भी कुछ नहीं, जरा पानी वाली कीचड़ में चल, वहाँ भी चल। अब बोल। अरे भाई आपसे बढ़ के कुछ नहीं भाई लोग, लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए।